कि आपका इंट्रा पार्टी इंतखाबात का पहला मरहला जो है वो मुकम्मल हो चुका है और अब आपका अगला फ़ेज़ क्या है इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से? अपनी कैंपेन लॉन्च कर दी है। 1 अप्रैल से हम दोबारा से इस इंट्रा पार्टी इलेक्शन के दूसरे मरहले का आगाज़। मर्कज़ी मुस्लिम लीग के भी सैकड़ों लोगों ने कागज़ात जमा करवाए, लेकिन उसके बाद फिर वही हुआ। सबसे पहले तो मैं ये बात करूँगा कि हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर बल्दियात के इलेक्शन क्यों नहीं करवाना चाहती। क्वालिटी इंडेक्स है उसके मुताबिक इस्लामाबाद की हवा जो है वो शदीद किस्म की ज़हर आलूद किस्म की हवा हो चुकी है। हर हुकूमत के अपने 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 यानी कि पैटर्न है, उसके ऊपर वो इस्लामाबाद को बज़ाहिर तरक्की याफ्ता भी करना चाहती है, खूबसूरत भी बनाना चाहती है। तो जो आपके दही इलाके हैं उनमें सफाई सुथराई का बहुत ज़्यादा फुकदान है। हम अगर दही एरिया की बात करें तो वहाँ पे तो ये बेसिक फंडामेंटल राइट्स को ही नहीं पूरा किया जा रहा है।